तो बने रहिए मेरे साथ। आज हम एक और वॉच आपके सामने लेके आ चुके हैं। नॉइस की अगेन एक वॉच आ चुकी है। नॉइस बैक टू बैक सेम लुक के साथ, सेम डिज़ाइन के साथ, सेम यूआई के साथ वॉचेस को लॉन्च कर रहा है। और इस बार तो हद ही होगी, मतलब आपको नॉइस की आइकन बज़ का ही एक जुड़वा भाई मिलने वाला है अमेज़ॉन पे। यस, ये आने वाली है अमेज़ॉन पे। और फीचर वाइज, लुक वाइज, फील वाइज, कॉम्पैक्टनेस, सब कुछ ऑलमोस्ट आइडेंटिकल ही है। मतलब ये समझ लो नॉइस की आइकन बज़ ही आपको रीलॉन्च कर दी गई है। ये है अमेज़ॉन पे और वो आपकी है आपके फ्लिपकार्ट पे, ठीक है। बस नाम चेंज कर दिया, दैट्स इट। तो ये कंपनी पता नहीं क्यों कर रही है, कुछ ना कुछ तो डिफरेंस करना चाहिए था ना। इसमें अगर एमोलेड डिस्प्ले होती तो कितना मज़ा आता, बट एमोलेड डिस्प्ले नहीं है, इसमें भी टीएफटी पैनल दिया गया है। तो चलिए बात करते हैं इसी वॉच के बारे में, किस तरीके से कैसे मिलती है। फाइनली नॉइस फिर से एक वॉच लेके आ रहा है भाई। पुराना माल आप कह सकते हो यहाँ पे देखने को मिलने वाला है आपको। क्यों? क्योंकि कोई डिज़ाइन में चेंजेस नहीं है। ये नॉइस की आइकन बज़ है बेसिकली, जो फ्लिपकार्ट पे आपको अवेलेबल है ऑलरेडी, मेटल के डायल के साथ, मतलब एल्यूमिनियम केसिंग के साथ। तो बात करते हैं इसी वॉच के बारे में। वैसे आप चैनल पे आके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, बेल आइकन कॉल कर सकते हो, साथ में हमारे टेकबुक चैनल को भी टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हो, जहाँ पे हम अमेजिंग डील डालते रहते हैं। वैसे लो प्राइस लिंक आपको बेस्ट प्रोडक्ट मिलती रहती है। 550 निट्स की ब्राइटनेस और 1.6 इंचेस की TFT LCD डिस्प्ले, और ये लास्ट टू मीडियम टू थिन टू स्किन रिच तक पे अच्छी लगेगी वॉच। ये अच्छी बात है कि मतलब आइकन बज़ ऑब्वियसली बात है, मैंने अनबॉक्सिंग रिव्यू कर रखा है आइकन बज़ का, सेम वही वॉच है ये वाली भी। और इसमें आपको ये अच्छी बात है कि 550 निट्स की ब्राइटनेस मिल जाती है और ओवरऑल थिन और स्किन रिच तक की अच्छी लगती है वॉच। ये सबसे अच्छी बात है इसकी। ब्लूटूथ कॉलिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा इसमें आपको। अदर फीचर्स की बात करें, 100 स्पोर्ट्स मोड, AI वॉइस असिस्टेंट, नॉइस हेल्थ स्वीट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और साथ ही में ईजी कनेक्शन, यहाँ पे ब्लूटूथ कॉलिंग, इनबिल्ट माइक एंड स्पीकर। यहाँ पे डबल ब्लूटूथ चिप के साथ ये वॉच आएगी, सिंगल ब्लूटूथ चिप के साथ मेरे ख्याल से नहीं है ये वॉच, क्योंकि जिस तरीके से देखने में लग रहा है यूआई आपका सेम ही मिलता है आपका, वही उस तरीके से जो कि आइकन बज़ है सेम, मतलब मेरे को लग रहा है। और यूआई तो सेम होता ही है नॉइस की वॉचेस का, इसमें कोई डिफरेंस नहीं होता है। चाहे आइकन 2 विस्टा ले लो, चाहे आप और आइकन 3 ले लो, इस तरीके से मिलता है आपको। व्यूइंग मेड ब्राइटर, 1.6 इंचेस की TFT डिस्प्ले है, 550 निट्स की ब्राइटनेस मिल जाती है देखने के लिए इसमें। कॉलिंग मेड कन्वीनियंट, यहाँ पे एक्सेस टू डायल पैड, एक्सेस टू रिसेंट कॉल लॉग्स, सेव फेवरेट कॉन्टैक्ट्स। यहाँ पे अप टू 8 to 10 फेवरेट कॉन्टैक्ट्स को आप सेव कर पाओगे वॉच में इटसेल्फ। स्मार्ट हेल्थ मेड ईजी, नॉइस हेल्थ स्वीट का ऑप्शन मिलता है, हार्ट रेट मॉनिटर, SpO2 मॉनिटर और स्लीप मॉनिटर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तीनों चीज़ें वॉच में इटसेल्फ। प्रोडक्टिविटी मेड एफर्टलेस, यहाँ पे AI वॉइस असिस्टेंट का ऑप्शन भी देखने को मिलता है प्रॉपरली। आप यहाँ पे गूगल सिरी का यूज़ कर सकते हो। और स्टैट्स एंड मोटिवेशन ऑल इन वन प्लेस। नॉइस हेल्थ ऐप, नॉइस की हेल्थ ऐप का तो मतलब बात करनी पड़ेगी, बहुत अच्छी ऐप है। मतलब इसमें दूसरों के भी गोल्स आप चेक कर सकते हो, मतलब वो एक होता है ना कम्युनिटी टाइप की इसमें, तो ये बहुत ही अच्छा है इनका। इंड्योरेंस मेड लॉन्ग लास्टिंग, 7 डेज़ का बैटरी लाइफ भी देखने को मिलता है इस वॉच में इटसेल्फ। और कॉलिंग पे मेरे ख्याल से 2 दिन तक चल जाएगी आपकी। स्टाइलिंग मेड सिंपल, 100+ वॉच फेस मिल जाते हैं आपके मूड के अकॉर्डिंग, आप इसमें लगा पाओगे, ठीक है। एंटरटेनमेंट ऑन द गो, इनबिल्ट गेम्स मिल जाते हैं आपको 2x2, ये भी अच्छी बात है। कलर्स टू सूट एवरी स्टाइल, तो यहाँ पे 4, 5, 6, 7 कलर शेड्स में मिलने वाली वॉच। और सेम वही है, मतलब नीचे की साइड से चिल बड़ी मिलेगी, और ये आइकन बज़ ही है, रीलॉन्च की गई है इस पर, ठीक है। तो गाइस रेदर देन इस वॉच के लिए जाओगे आप, ये 2000 रुपये के प्राइस बैग में, वही 1500 2000 रुपये में आएगी, तो आइकन 3 से काफ़ी बेटर रहेगी। बट अगेन जिसके स्किन रिस्टन, तो वो तो इसी वॉच के लिए जा सकते हैं। बट एक चीज़ आपको बताऊँ, 1299 रुपये के प्राइस बैग में आपको मिल जाती है ऑन बेस्ट ऑफर, मतलब फ्लिपकार्ट पे मैंने देखा है आइकन बज़ गई हुई है। बट आइकन बज़ में एक फ्लॉ है, वो फ्लॉ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अपनी पिक को एज अ वॉच फेस आप नहीं लगा सकते। मे बी इसमें वो ऑप्शन वो कंपनी प्रोवाइड करे, ठीक है। अभी तो फिलहाल ये शोकेस हुई है, बहुत जल्दी सेल पे जाएगी। वैसे आपका क्वेरी कुछ रहता है इस वॉच से रिलेटेड, तो ज़रूर आप मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन कॉल कर दो। मिलता हूँ आप सभी से अगली वीडियो में, टिल देन बाय बाय।